अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ सब आप खैर आफियत से होंगे। मैं फैसल सुल्तान और आप देख रहे हैं प्रॉपर्टी वन का फेसबुक एंड यूट्यूब चैनल। व्यूअर्स, इस टाइम मैं मौजूद हूँ स्काईलाइन मॉल एंड रेजिडेंसी की साइड के ऊपर। व्यूअर्स, आप देख सकते हैं इसका ग्राउंड फ्लोर रेडी हो चुका हुआ है। ग्राउंड फ्लोर के ऊपर मैं खड़ा हुआ हूँ। व्यूअर्स, इंशाल्लाह आने वाले एक महीने के अंदर अंदर आप देखेंगे कि मैं इसकी फर्स्ट फ्लोर पे खड़ा होकर आपको ब्रीफिंग दे रहा हूँ। व्यूअर्स, आप मेरी बैक साइड पे देख सकते हैं रेमंड रोड जैसी सुपर हॉट लोकेशन है, जहाँ पर फीफा की रिपोर्ट के मुताबिक 90,000 से 1 लाख गाड़ी इस रोजाना का गुजर होता है इस रोड से ऊपर से। व्यूअर्स, अगर स्काईलाइन मॉल एंड रेजिडेंसी के अंदर आपको फ्लोर प्लान के मतलब बताता चलूँ, इसके अंदर आपको बेसमेंट प्लस 12 फ्लोर ऑफर किए जा रहे हैं, जिसके अंदर आप 1 बेड 2 बेड अपार्टमेंट्स ऑफर किए जा रहे हैं, जिसकी आप बुक करवा सकते हैं सिर्फ और सिर्फ 14,000 पर स्क्वायर फीट के हिसाब से। अगर बेसमेंट की बात की जाए तो वो 22,000 पर स्क्वायर फीट से करवा सकते हैं। ग्राउंड फ्लोर की बात करें तो 50,000 से 55,000 के अंदर आप बुक करवा सकते हैं पर स्क्वायर फीट के हिसाब से। व्यूअर्स, इसके अगर फर्स्ट फ्लोर की बात की जाए तो 25,000 से आप इसके फर्स्ट फ्लोर पे पर स्क्वायर फीट से बुक करवा सकते हैं अपनी कमर्शियल आउटलेट। व्यूअर्स, अगर आप इसके अंदर बुकिंग करवाना चाहते हैं तो मेरे स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर रब्ता करें। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।